प्रेम से बोलो। चाबी क्या है कि दूसरी चाबी जयपुर पड़ी है तो टूट गई यार। कभी चाबी टूटती नहीं है भाई, क्या बड़ी बात करे। तू तो लिहाल सो जब जाई हाँ चाबी टूट गई तो तल गया तले भालो ही चाहिए को। अरे भेड़ रिकॉल वाला मैसेज हो रहा था मेरे पास यार, ये प्रॉब्लम क्या है इसकी। अरे हो जाएगा, ये हो जाता है वैसे तो थोड़ी देर में।